अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं सब दोस्त। उम्मीद करता हूं कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं हूं हाफिज़ मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इमरान अरीश और फेसबुक पेज इमरान अरीश। प्यारे दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं या पहली मरतबा मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएगा, जिससे आप मेरी आने वाली हर वीडियो को वॉच कर सकेंगे। चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का हमारा टॉपिक है कि सर्दियों के मौसम में जब बारिशें नहीं हो रही होती तो अक्सर जानवरों को जो है वो खुश्क खांसी होती है। बाज़ जो पठान लोग हैं वो पहाड़ों से अपने बकरों को लेकर आते हैं और पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ पंजाब के इलाक़ों में उन बकरों को रखते हैं, उनकी सेवा करते हैं, उनकी देखभाल करते हैं, उनको खिलाते हैं, पिलाते हैं, उनको फरबा करते हैं, उनको मोटा ताज़ा करते हैं। लेकिन उनकी अक्सर ये शिकायत होती है कि हमारे जो बकरे होते हैं उनमें खांसी का जो मर्ज़ है वो शदीद किस्म का हो चुका है। मुख्तलिफ़ किस्म के उन्होंने एंटीबायोटिक का इस्तेमाल वो यकीनन बहुत ही अच्छे तरीके से करवाते हैं, और जिनमें टाइलोपिन हो गया या ऑक्सीडाटासाइक्लिन हो गया, ऑक्सट्रेले हो गया या ट्राइडोक्सले हो गया या मुख्तलिफ़ किस्म के पेनिसिलिन ग्रुप जो हैं उनका वो इस्तेमाल करवा देते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के इस्तेमाल के बावजूद, इवन के कार्बोफ्लॉक्सासिन के इस्तेमाल के बावजूद भी जानवर की जो खांसी है वो ठीक नहीं हो रही होती। लेकिन खांसी का मसला जो है वो जूं का तूं ही रहता है। बाज़ होता ये है कि जो उनके भेड़ या बकरी होती हैं या दुम्बे होते हैं उनके फेफड़ों में कीड़े होते हैं, जो कि ये जो इंजेक्शन होते हैं एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करवाते हैं, उन कीड़ों का ख़ात्मा नहीं होता, जिससे उनकी खांसी जो है वह कंट्रोल नहीं होती। तो उनकी खांसी को कंट्रोल करने के लिए एक ऐसी मेडिसिन आपको बताने जा रहा हूं जिसका अगर आप इस्तेमाल करवा लेते हैं, ऐसे पठान लोग जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, जो कि दुम्बों का काम करते हैं, बकरों का काम करते हैं या भेड़ों का काम करते हैं, या ऐसे बहुत सारे मेरे फार्मर हजरात जो कि सर्दियों के मौसम में अमूमन जो है गोट फार्मिंग करते हैं, जो कि मक्की चीना बकरों का काम करते हैं या राजनपुरी बकरों का काम करते हैं, जो कि ज़्यादातर लोग जो है वो मदरसा मंडी से जो लोग बकरों की ख़रीद व फ़रोख्त करते हैं या भावलनगर से जो बकरों को परचेज़ करते हैं या फैसलाबाद से जो है बकरों की परचेज़ करते हैं, उनको ख़रीदते हैं फरबा करने के लिए, इस नीयत से कि आने वाली कुर्बानी जो है उस पे हम जानवर को मोटा ताज़ा करके जो है वो सेल करेंगे। उनके साथ भी ये मसला जूं का तू नज़र आता है। खांसी जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल होती है। मुख्तलिफ़ किस्म के महंगे तरीन एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करवाने के बावजूद भी उनकी जानवरों की खांसी जो है वो ख़त्म नहीं होती। वो खांसी जो है वो जूं के तू रहती है, तो वो बहुत परेशान होते हैं। तो उसी सिलसिले में जो मेडिसिन है वो ये है कि एक ICI कंपनी, जो कि पुराने लोग जानते हैं, मौजूदा नाम जो है वो LCI कंपनी है। LCI को जो है लकी कोर इंडस्ट्री लिमिटेड भी बोलते हैं। इस कंपनी की जो एक मेडिसिन है जो कि नीलवरम ड्रेंच के नाम से आती है, इसका आप इस्तेमाल करवाएं। इसमें जो साल्ट है वो लिवामिसोल है। लिवामिसोल को जो है अपनी भेड़ बकरियों को इस्तेमाल करवाएं। इसके इस्तेमाल से जो गोल किरम होते हैं, फेफड़ों के किरम होते हैं, उनका ख़ात्मा हो जाता है, जिसको हम अपनी ज़बान में जो है वो लंग वर्म बोलते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। जब वो ख़त्म हो गए तो खांसी ऑटोमेटिकली जो है जानवरों की ठीक हो जाएगी, खा वो छोटे जानवर हों या बड़े जानवर हों, खांसी जो है जानवरों को बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको कोई भी एंटीबायोटिक इस्तेमाल करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन
اس کے استعمال کے بعد جیسے آج آپ استعمال کرواتے ہیں تو آپ 15 دن بعد اس کی ڈوز کو جو ہے رپیٹ ضرور کیجئے۔ اس کے بعد جو ہے وہ تقریباً 3 ماہ تک آپ کو یہ ڈورمر جو ہے دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تقریباً 1.5 سے 3 ماہ تک جو ہے آپ اس کے بعد جو ہے اگر اس کی ڈوز رپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن 15 دن بعد جو ہے اس کی ڈوز جو ہے وہ رپیٹ ضرور کیجئے تاکہ ان کے جو پھیپھڑوں کے کیڑے ہیں، جو لنگ ورم ہیں، وہ اچھی طرح سے جو ہے وہ ختم ہو جائیں اور آپ کے جانور جو ہے خوب پھلیں، خوب موٹے تازے ہوں، خوب ان کو جو ہے قربانی کی نیت سے پالیں، خوب موٹے تازے کریں، ان کو کسی بھی قسم کی کوئی کھانسی نہ ہو اور مہنگے ترین اینٹی بائیوٹک کا استعمال آپ دوستوں کو نہ کروانا پڑے۔ امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے اور پاکستان کے لیے بھی دعا کیجیے، اپنے لیے بھی دعا کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔